असलम नाजरन उम्मीदें आप सब खैरीत से होंगे हम आपको आपके अपने ही चैनल पर खुश आमदेद कहते हैं दोस्तों आज बात करेंगे सान्पों से मुतल सांपों के बारे में बहुत सी गलत फ़हमियाँ और देवालाई कहानियाँ मशहूर हैं हम कुछ कहानियाँ आपके सामने रखेंगे और उनके हकाइक भी आपके सामने रखेंगे इसलिए इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपको मुकम्मल मालूम मिल सकें और आप इससे पूरी तरह से मुस्तफ हो सकें से, इनने से इनने कुछ का देवमाला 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 से है। और कुछ मुसलमान भी कुछ कहानियों इसलिए इस बात है सिर्फ मालूम फ्राहम रखना है किसी मजहब या किसी करना नहीं

वेदों के मुताबिक ईश्वर ने तीन भगवानों को पैदा किया विष्णु और ब्रह्मा इन तीनों ने वगैरह पैदा सुना होगा तो उसके खात्मे के लिए भगवान को इंसान के रूप में इस दुनिया में आना पड़ता है मगर ये बात हम लोग जानते हैं कि कौन सा भगवान है जो अवतार लेता है वो है विष्णु भगवान

ये वो सांप है जो शिवा के तो गले में लिपटा हुआ होता है इसके बारे, बारे में कहते हैं कि शिवा ने इसे शक्तियां और आशीर्वाद दिया हुआ है इस सांप के सर पर मनका यानी नाग बनी हुई है एक और सांप कालिया नाग था ये एक जहरीला सांप था ये जमुना में रहता था उसके जहर से बुलबुले बनते थे और कोई जानदार करीब नहीं आ सकता था एक रोज ने उसके सर पर नाच उसके कई सरों को कुचल कर उसे जेर था

सांपों के, बारे, के बारे, बारे में एक कहानी मशहूर है कि वो बीन की धुन पर रक्स करते रकस हैं फिल्मों वगैरह में बीन बजते ही नागिन का डांस शुरू हो जाता है इस सिलसिले में फिल्म नागिन में रीना रॉय और नगीना में श्रीदेवी के रक्स बहुत मशहूर हुए बाद तेरे भी तमाशा, तमाशा दिखाते हुए पिटारी खोल कर कोबरा को निकाल कर बीम तो, पर नचा जाए मगर क्या ये सच ये है? है जी नहीं नहीं ये गलत गलत क्योंकि सांपों के कान नहीं होते वो सिर्फ धमक महसूस करते हैं हमारी तरह सुन नहीं सकते सांप जो बीम की आवाज के बजाय रक्स करते हैं वो दरअसल रक्स नहीं होता बल्कि सांप बीम की हरकत के साथ हरकत करते हैं वो, वो खतरा महसूस करते हैं इसलिए के, आर्कत के, आर्कत के आर्कत साथ साथ आर्कत करते हैं। हैं, हैं। हैं हैं। और अगर आप से और से के के उपे उपे से देखें, सांप सांप फन मगर फासले बजाते रहते इस तरह ये देखने वालों को मशहूर कई फिल्मों में यकीन ये पंडितों के तो तो पेट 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 जाता हुआ। हुआ। गया। मगर गया पे सच है? है जी नहीं जी नहीं ये भी इसलिए वो दूध पर नहीं पलते खरगोश या छोटे जानवर हैं या बाद अंडे भी खाते हैं जबकि कुछ कोबरा का नान छोटे खा जाते हैं जबकि अजदहे निस्बतन बड़े जानवर खाते बारे हैं या मुमकिन है आप कहें आप कि आपने ऐसा आप कोई मंजर देखा है कि सफेद के सांप को तू तुला कर दिखाया है तो बाद औकात ऐसे तमाशे दिखाने के लिए सफेद सांपों को हफ्तों के आसार पर दूध पिलाते हैं तो प्यास की शिद्दत से वो बेचारा दूध पीने पर मजबूर हो जाता है मगर इससे उसे शदीद नुकसान पहुंचता है वो मर भी सकता है ऐसा करना यकीनन जानवर पर जुल्म है

जब, जब वो वादी तस्वीर देख ही नहीं सकता तो वादी तस्वीर खींचेगा कैसे फिर ये सिर ये बात क्यों मशहूर है हमारा अंदाजा है इसकी एक वजह हो सकती है वो ये कि अगर आप किसी सांप को इस तरह मारेंगे उसका सर धड़ से अलग कर देंगे या धड़ को कुचल देंगे तो हर दो सूरत में सांप का सर कई घंटे तक जिंदा रहता है और नस जिंदा रहता है बल्कि करीब आने वाले को डस भी सकता है इसीलिए इसी सांप को मारकर उसके सर को, सर को या तो घड़ा घड़कर दफन कर दिया जाता, जाता है या उसे मुकम्मल तौर पर कुचल कर खत्म कर दिया जाता है हो सकता है कि यही हिदायत वक्त गुजरने के साथ साथ अपनी सूरत बदल कर ये सूरत अख्तियार कर गई हो अल्लाह आलम एक और कहानी जिस पर बहुत सी फिल्में बन चुकी हैं वो है इच्छाधारी सांप या जून बदलने वाले सांप की कहते हैं कि सांप अगर सौ साल तक जिंदा रह जाए तो उसे ये शक्ति या ताकत मिल जाती है, है कि वो अपनी झूठ बदल सकता है वो किसी भी इंसान या जानवर के रूप में आ सकता है रीना रोयल ने नागिन और श्रीदेवी ने नगीना में ऐसी ही इच्छादारी नागिना का किरदार अदा किया था ये कहानी तो ऐसी है कि आजकल कोई भी इस पर यकीन नहीं करेगा फिर ये कहां से आई

पढ़ हीं, पढ़ हीं। और, और ये फिल्म देखना चाहे तो देख देखिए ठीक है ना दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए और एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए और अपने दूसरे दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि ये मालूम उन तक भी पहुंच सकें और अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो ये सुर्ख रंग का सब्सक्राइब का बटन दबा दें और साथ लगाइए जो घंटी का बटन है इसे ज़रूर दबाएँ ताकि आइंदा आने वाली वीडियो आपको बरवक़ मिल सके मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़